नरेंद्र जी, आज हम आपके लिए शायरी लेकर आए हैं। प्लीज शायरी के वीडियो को लाइक कीजिएगा। वो रिश्ता क्या जिसको निभाना पड़े, वो रिश्ता क्या जिसको निभाना पड़े, वो प्यार क्या जिसको जताना पड़े। प्यार तो एक खामोश एहसास है, प्यार तो एक खामोश एहसास है। वो एहसास क्या जिसको लफ्जों में बताना पड़े, वो एहसास क्या जिसको लफ्जों में बताना पड़े।